दोस्तों भारत में जितना ज्यादा ट्रक को ओवरलोड किया जाता है उतना दुनिया के शायद ही किसी देश में किया जाता होगा। इसी तरह इस ट्रक को भी इतना ज्यादा ओवरलोड किया गया है कि इसमें सामान भरने वाले इंसान का नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया जाना चाहिए। ये ट्रक अपने वजन के कारण पीछे से पूरी तरह झुक गया है, लेकिन फिर भी ड्राइवर इसे बिना किसी डर के चलाया जा रहा है। और तो ट्रक में ज्यादा सामान भरकर उसे नरम मिट्टी पर नहीं चलाना चाहिए, नहीं तो वहाँ की मिट्टी के साथ साथ ट्रक का भी कुछ ये हाल होगा। और जब सड़क पर ढलान ज्यादा होती है तो ट्रक पीछे की तरफ लुढ़कने लगते हैं, ऐसे में कोई बड़ी दुर्घटना भी हो सकती है। और भारत में जेसीबी और एक्सकेवेटर जैसी भारी मशीन को भी ट्रक में फिट करके एक जगह से दूसरी जगह भेज दिया जाता है। वहीं ये लोग रोड रोलर को नाव में चढ़ाने की कोशिश करते हैं जो इस नाव से भी बड़ा होता है, लेकिन नाव पलट जाती है और ये मशीन पानी में डूब जाती है।